नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत करते हैं आपके YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको कुछ ऐसा बताने जा रहे हैं जिसको देख कर के आप भी हैरान में पड़ जाएंगे कि दोस्तों क्या है कि आपने काफ़ी ऑनलाइन परचेज की होगी, शॉपिंग की होगी, तो उसके रिगार्डिंग आज का वीडियो है। दोस्तों, मैं आज आपको ऐसी वेबसाइट बताने जा रहा हूँ जहाँ पर अगर आप रजिस्टर करते हो और अगर उसके माध्यम से आप किसी भी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से अगर कितनी भी शॉपिंग करते हो तो उस पर आपको कैशबैक मिलेगा, यानी कि आपको उस पर कुछ एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएंगे, छूट मिल जाएंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करने का कोई भी चार्ज नहीं है दोस्तों, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो मैं बता देता हूँ कि कौन सी वेबसाइट है। ये देखिए दोस्तों, ये है वो वेबसाइट exerve.in। इस वेबसाइट का आपको लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप वहाँ से क्लिक करके भी सीधे आ सकते हैं, या फिर आप अपने ब्राउज़र में सिंपली www.exerve.in आपको टाइप करना है, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूँ इसमें करना क्या होता है। इस प्रकार से इसका इंटरफेस खुलेगा, शुरू में जैसे ही खुलेगा तो यहाँ पे देख लो, आपको बता दें। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे दिखा हुआ है, अभी मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, ठीक है। ये देखिए, यहाँ पे सभी जो ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है शॉपिंग वाले वो सारे हैं, देख लो। क्या Amazon.in, बिग बास्केट और क्लियर ट्रिप, और ये इस पर अलग अलग कैशबैक का जो ये दिखा रखा है कि 10% इस पर मिल जाएगा। 310 रुपये का एक कैशबैक इस क्लियर ट्रिप पे मिल सकता है। फ्लिपकार्ट पर 10% कैशबैक, ये सब यहाँ पे लिखा हुआ। jabong.com पे आपको 310 रुपये का एक कैशबैक मिल जाएगा। ये जो है ये आप देख सकते हो यहाँ से, ठीक है। इसके अलावा आपको बता देता हूँ मैं कि यहाँ से आपको ये जो लॉगिन लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे सिंपली आपको क्लिक करना है, ठीक है। जैसे ही क्लिक करोगे तो आपको, मैंने यहाँ पे पहले से लॉगिन जो है ना, तो वो मेरे को दिखा रहा है, तो मैं यहाँ पे ज्वाइन नहीं करूँगा, ठीक है। लॉगिन नहीं करूँगा, अभी आपको न्यू ज्वाइन करना है। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे अपना नाम टाइप करना है, सिंपली कुछ भी जो भी आपका नाम है, ठीक है फ्रेंड, कुछ भी नाम टाइप कर लेना आप। जैसे यहाँ पे नाम टाइप किया अपना, यहाँ पे आपकी सिटी सेलेक्ट करनी है, कौन सी है। यदि आप लोकेशन करना चाहते हो तो वो कर लो, यहाँ से टाइप कर लो सीधा सिंपली आपको। जैसे मैं जयपुर से हूँ तो जयपुर राजस्थान कर लिया, ठीक है। फिर आपको यहाँ पे सबमिट करना है। अब अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप करना है सिंपली, तो कोई सा मोबाइल नंबर आप टाइप कर सकते हो, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स। जैसे मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया, अपना मोबाइल नंबर टाइप कर दिया, ठीक है, मैंने टाइप कर दिया। यहाँ पे ईमेल आईडी टाइप करनी है आपकी, कोई सी भी ईमेल आईडी टाइप कर सकते हो आप, कुछ भी। मैं यहाँ कर देता हूँ, ये मैंने ईमेल आईडी टाइप कर दी। यहाँ पे अपना पासवर्ड सेट कर सकते हो, तो पासवर्ड मैं सेट कर लेता हूँ। ये मैंने अपना पासवर्ड टाइप कर लिया और क्रिएट कर लिया। तो यहाँ पे आपको सिंपली ज्वाइन पे एग्री पे आपको टिक मार करके और आपको ज्वाइन पे क्लिक करना है। ये देखिए दोस्तों, मैं ज्वाइन हो गया। फिर आपको SMS के थ्रू एक एक्टिवेशन कोड आएगा, वो आपको आपके मोबाइल पे मैसेज में मिल जाएगा, ठीक है। तो थोड़ा वेट कर लेते हैं एक्टिवेशन कोड का। ये देखिए दोस्तों, मैंने लॉगिन कर लिया है, मेरा जो एक्टिवेट है वो हो गया है अकाउंट। ये देखिए मेरा यहाँ पे आपको अकाउंट दिखाई दे रहा है, बायर अकाउंट है, डैशबोर्ड है। ये मैंने मतलब अपने पुराने अकाउंट से ही जो है लॉगिन कर लिया दोस्तों। तो इसके लिए आपको मैं बता देता हूँ क्या करना होता है, कैसे आपको यहाँ से परचेज करना होता है।
ये देखिए, यहाँ पे कैशबैक ऑफ़र है, काफ़ी ऑफ़र है। और ये आपके जो कैशबैक ऑफ़र है इस पर क्लिक करके देखिए, मैं आपको बता देता हूँ आपको। अगर आप न्यू यूज़र हो तो यहाँ पे देखिए, आपको जैसे फ्लिपकार्ट से कुछ ख़रीदना है, ये देखिए फ्लिपकार्ट पे क्लिक किया। फ्लिपकार्ट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पे साफ साफ लिखा न्यू एग्जर कैशबैक यूज़र 100% कैशबैक, यानी कि आप अगर नई यूज़र हो तो आपको 100% कैशबैक मिलेगा आप जितने की कोई भी चीज़ को। लेकिन यहाँ पे कुछ इनका लिमिटेशन है, यहाँ पे स्टार मार्क लगा हुआ तो इसका कुछ है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ इस पर क्लिक करके सिंपली। यहाँ पे नहीं तो नीचे ये देखो, अप टू 300 ऑर्डर फ्री, यानी कि अगर आप फ्लिपकार्ट से 300 रुपये तक का कोई ऑर्डर करते हो तो बिल्कुल फ्री होगा। आपको पे तो करना होगा, लेकिन आपका जो मतलब 300 रुपये तक का जो कुछ भी ऑर्डर करोगे वो 300 रुपये आपके एग्जैक्ट कैशबैक के अकाउंट एग्जैक्ट के अकाउंट में आ जाएंगे और वहाँ से आप बैंक में ट्रांसफ़र कर सकते हो। यहाँ पे सिंपली है, आपको कैसे खरीद सकते हो हम आपको बताते हैं। यहाँ पे शॉप एट फ्लिपकार्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही आप शॉप एट फ्लिपकार्ट पे क्लिक करोगे, ठीक है, तो आपको ये रिडायरेक्ट करेगा फ्लिपकार्ट की वेबसाइट पे या ऐप पर, अगर आपके पास है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से फ्लिपकार्ट पे भेज रहा है तो 100% कैशबैक के लिए। और एग्जैक्ट कैशबैक विल बी ट्रांसफर टू योर बैंक अकाउंट एनी अमाउंट एट नॉट चार्जेज, कोई चार्जेज नहीं है, आपको अकाउंट भेज देगा तरफ से। ये देखिए एक्जेरो की तरफ से मेरे को मैसेज में है, एक्जेरो विल बी ट्रैक योर फ्लिपकार्ट ऑर्डर एंड क्रेडिट द मेगा एक्जेरो कैशबैक टू योर अकाउंट इनटू 72 आवर्स, यानी कि ये बोल रहा है कि हम आपके जो ऑर्डर है उसको ट्रैक करेंगे और आपके जो कैशबैक है वो आपके अकाउंट में 72 आवर्स में आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र कर दी जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आप कुछ भी कर सकते हैं फ्लिपकार्ट से। जैसे अपने को 300 रुपये तक की कोई चीज़ खरीदनी है तो 300 रुपये में क्या आता है, 300 रुपये में आपको दिखा देते हैं क्या आता है। ये देखिए, आपको ये USB रिसीवर है, ठीक है, तो ये आपको 300 रुपये में मिल जाएगा। अगर मतलब ये 300 रुपये से कम के हैं काफ़ी, तो ये आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सकते हैं, ठीक है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ से आप खरीद सकते हो कुछ भी, तो आपका जो ऑर्डर है वो ट्रैक हो जाएगा कैश एक्जेरो के अकाउंट में, और आपका जो कैशबैक है वो आपके एक्जेरो अकाउंट में आ जाएगा। तो इस प्रकार आप फ्लिपकार्ट से फ्री ऑफ कॉस्ट वाईफाई USB वाईफाई रिसीवर खरीद सकते हो। ये 100% ट्रू है सर दोस्तों, ये बिल्कुल फेक नहीं है, बिल्कुल क्लियर है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। इसी प्रकार की वीडियो हम लाते रहते हैं, तो आपको फिर से रिक्वेस्ट है, बार बार रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब करने का कोई चार्ज नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहाँ पे कोई पैसे नहीं देने पड़ेंगे आपको। और वीडियो को लाइक और ज़रूर शेयर ज़रूर कीजिएगा, जिससे क्या कि हमें थोड़ी और इस प्रकार की वीडियो बनाने की प्रेरणा मिलेगी और हमें थोड़ा और अच्छा कुछ करने की कोशिश करूँगा। धन्यवाद दोस्तों आपका सपोर्ट पाने के लिए।